सैमसंग ने लॉन्च किया गैलेक्सी F12 और गैलेक्सी F02s स्मार्टफोन, कीमत 10,000 से कम। जानिए इसके फीचर्स के बारे में। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो इसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाकर आप डायरेक्ट सस्ते दाम में खरीद सकते हैं। मगर उससे पहले आप वीडियो को ज़रूर देख लें, इसके फीचर्स के बारे में ज़रूर जान लें। और मैं आपको बता दूँ, सैमसंग भारत की कंपनी नहीं है, कोरिया की कंपनी है। चलिए हम इसके फीचर्स के बारे में बताते हैं। स्मार्टफोन कंपनी सैमसंग ने भारत में अपने F सीरीज़ को 2 नए स्मार्टफोन लॉन्च किया है, वह गैलेक्सी F12 और गैलेक्सी F02s। यह दोनों की मोबाइल बजट स्मार्टफोन, इसकी कीमत शुरुआती 9,999 रुपये है और 11,999 बता रहे हैं। बता दें कि सैमसंग लगातार कई स्मार्टफोन लॉन्च कर रहा है। कंपनी के M सीरीज़ के M31 और M और M52 की काफ़ी डिमांड है। सैमसंग में M सीरीज़ फ़ोन के बैटरी और कैमरा पर खास ध्यान दिया गया है। आइए जानते हैं सैमसंग के 2 नए स्मार्टफोन गैलेक्सी F12 और गैलेक्सी F02s के फीचर्स के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सैमसंग गैलेक्सी F12। सैमसंग गैलेक्सी F12 का बजट स्मार्टफोन है। इसमें 4 GB रैम और 128 GB स्टोरेज की कीमत 11,900 रुपये है, जबकि 4 GB रैम और 64 GB स्टोरेज वाले फ़ोन की कीमत 10,999 रुपये खरीदारी रखी गई है। यह फ़ोन 3 कलर में है, आसमानी नीला, ब्लैक और ग्रीन कलर में आया है। इस स्मार्टफोन के बैक में 48 मेगापिक्सल्स और 5 मेगापिक्सल्स, 2 मेगापिक्सल्स मैक्रो और 2 मेगापिक्सल्स डेप्थ कैमरे दिए गए हैं, जबकि फ्रंट में 8 मेगापिक्सल्स कैमरा है। गैलेक्सी F12 के पावर के लिए 6000 mAh की बैटरी। इसका डिस्प्ले साइज 16.55 सेंटीमीटर और HD डिस्प्ले है। यह एंड्रॉयड 11 पर काम करता है। वहीं प्रोसेसर टाइप है Exynos 850 प्रोसेसर, कोर ऑक्टा और प्राइमरी क्लॉक स्पीड 2 GHz। अब बात करते हैं सैमसंग गैलेक्सी F02s के बारे में। सैमसंग गैलेक्सी F02 का काफ़ी किफ़ायती स्मार्टफोन। यह दोनों वेरिएंट 3 GB 32 GB है। इसकी कीमत 8,999 रुपये रखा गया और 4 GB 64 स्टोरेज की कीमत मात्र 9,999 रुपये रखा गया है। इस फ़ोन 3 कलर में है, ब्लैक, ब्लू और वाइट में आता है। इस स्मार्टफोन के बैक में 13 मेगापिक्सल्स, 2 मेगापिक्सल्स और 2 मेगापिक्सल्स कैमरा है, जबकि फ्रंट में 5 मेगापिक्सल्स कैमरा है। गैलेक्सी फ़ोन में 5000 mAh की बैटरी दी गई है। इसका डिस्प्ले 6.515 इंच और HD डिस्प्ले है। यह फ़ोन एंड्रॉयड 10 पर काम करता है। वहीं प्रोसेसर की बात करके इसका प्रोसेसर टाइप है इसका क्यूलकॉम स्नैपड्रैगन 450 प्रोसेसर, कोर ऑक्टा और प्राइमरी क्लॉक स्पीड 1.8 GHz है। तो इसमें से जो आपको सबसे पसंद रहे F सीरीज़ को, वो आप खरीद सकते हैं। इस पर कैमरा और बैटरी पे खासा ध्यान दिया गया है। अगर आप कैमरा और बैटरी वाले फ़ोन खरीदना चाहते हैं और सैमसंग में, तो आप ये 2 फ़ोन बहुत ही अच्छे हैं। और अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो इसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ जाकर आप इसको खरीद सकते हैं। आपके आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।